बांस के जंगल के बीचों बीच एक छोटा सा पांडा रहता था। उसका नाम था पोबी। पोबी हर वक्त मुस्कुराता रहता था। सुबह जब सूरज उगता तो वो बांस के नीचे बैठकर अपने पानी में पड़ने वाले प्रतिबिंब को देखता और कहता, गुड मॉर्निंग, स्माइल पांडा। जंगल के सारे जानवर उसे प्यार से बुलाते थे। वो पांडा जो ज्यादा मुस्कुराता है। किसी को लगता वो थोड़ा पागल है, किसी को लगता कि वो सपने देखने वाला है, पर कोई नहीं जानता था कि पोबी के पास एक गुप्त रहस्य है। झरने के पीछे एक छोटी सी गुफा थी, जहां पोबी ने अपना गुप्त बगीचा, सीक्रेट गार्डन बनाया था। वहां के फूल साधारण नहीं थे। उनकी पंखुड़ियों में नन्ही नन्ही रोशनियां चमकती थी, जैसे जमीन पर सितारे गिर गए हों। और सबसे अजीब बात, वो फूल तब तक नहीं खिलते थे जब तक कोई हंसता नहीं था। यह रहस्य उसे उसकी दादी पांडा ने बताया था। उन्होंने कहा था, बेटा, हंसी से ही जिंदगी में रंग आते हैं। अगर लोग हंसना भूल जाए तो दुनिया बेरंग हो जाएगी। तब से पोबी ने अपनी जिंदगी का एक नियम बना लिया, मुस्कुराओ, चाहे दुनिया कुछ भी कहे। पर पिछले कुछ हफ्तों से जंगल में एक अजीब सी चुप्पी थी। पंछियों के गीत धीमे हो गए थे, बंदरों की शरारतें कम हो गई थी। सब थके हुए, उदास और व्यस्त लगते थे। एक दिन पोबी अपने बगीचे में गया और देखा फूल मुरझा रहे थे। उनकी रोशनी धीरे धीरे बुझ रही थी। अरे नहीं, पोबी चिल्लाया, अगर लोग नहीं हंसे तो मेरा बगीचा मर जाएगा। उसने अपने छोटे बांस के बाल्टी में पानी भरा और फूलों से कहा, डरो मत, मैं कुछ करता हूं। अगली सुबह जब पोबी बांस के पत्ते इकट्ठा कर रहा था, तभी एक आवाज आई, वो। पोबी ने ऊपर देखा। एक लाल पांडा पेड़ की टहनी से उल्टा लटक रहा था। उसका नाम था रिको, जंगल का सबसे बड़ा शरारती जानवर। अरे फुल्फी बॉल, रिको बोला, क्या तुम जानते हो हंसी का सबसे बड़ा सप्लायर कौन है? पोबी ने उलझकर पूछा, कौन? रिको ने आंख मारी, मैं। फिर उसने बांस के पत्ते को अपनी नाक पर रखा, बैलेंस करने लगा और धड़ाम गिर गया। पानी सीधा पोबी पर गिरा और वो हंसे बिना नहीं रह पाया। रिको बोला, देखा, तुरंत हंसी की डिलीवरी। पोबी ने उसे अपना रहस्य बताया, मेरे बगीचे के फूल हंसी से जिंदा रहते हैं, अब वो मुरझा रहे हैं। रिको ने उछलकर कहा, तो हम पूरा जंगल हंसाएंगे। उसने एक डंडी को माइक बना लिया और बोला, ऑपरेशन गिगल गार्डन, मिशन शुरू। दोनों का पहला स्टॉप था नदी के पास। वहां एक बड़ा कछुआ सो रहा था, तोकी। उसकी आदत थी हर 10 मिनट में सो जाना। रिको बोला, ये तो परफेक्ट ऑडियंस है, नींद में भी हंसी की गारंटी। उसने पेंट से तोकी के खोल पर स्माइली फेस बना दिया। पोबी ने कहा, कृपया मत करो। पर तभी तोकी ने आंख खोली और बोला, कौन मेरे खोल पर कला बना रहा है? रिको ने कहा, हम तुम्हें हंसाने आए हैं। तोकी बोला, मैं तभी हंसता हूं जब कोई बड़ा कारण हो। जैसे क्या? पोबी ने पूछा। तोकी बोला, जैसे कोई अपनी नाक बांस में फंसा ले। बस 2 सेकंड में रिको ने बांस में अपनी नाक डाल दी और फंस गई। आह, मदद! तोकी जोर से हंस पड़ा। हाँ, तुम तो सच में पागल हो। पोबी के बैग में रखा एक फूल चमकने लगा। देखा? पोबी बोला, एक हंसी, एक खिला फूल। तोकी ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं तुम्हारा मददगार बनूंगा, पर पहले एक झपकी ले लूं। और वो तुरंत सो गया। रिको ने एक नक्शा फैलाया। देखो, जंगल के 3 हिस्से हैं, नॉर्थ हिल, मंकी ट्री और आउल टाउन। हमें तीनों जगह हंसी फैलानी है। पोबी बोला, पर कैसे? रिको मुस्कुराया, कॉमेडी शो। तुम चुटकुले सुनाओ, मैं प्रैंक करूंगा, और तोकी बैकग्राउंड म्यूजिक। पर वो तो सो जाता है, बस उसके खर्राटे ही म्यूजिक होंगे। तीनों ने मिलकर बांस का एक मंच बनाया, जुगनुओं से रोशनी की सजावट की, बैनर लिखा, वेलकम टू द फॉरेस्ट लाफ्टर शो। शो शुरू हुआ रिको के मजेदार डांस से। वो बांस की डंडी को माइक बनाकर गाने लगा, ला ला बांस बूम। बंदर तालियां बजाने लगे। फिर पोबी स्टेज पर आया। 2 पांडा एक बांस की दुकान में गए। एक ने कहा, मैं बांस खा लूं। दूसरे ने कहा, मैं पहले ही फुल हूं। सभी जानवर हंसने लगे। फिर तोकी आया, धीरे धीरे रेंगते हुए। उसने गाना शुरू किया, स्लीपी सॉन्ग, और बीच में सो गया। सब जोर जोर से हंस पड़े। पोबी ने देखा, उसके सारे फूल चमक रहे थे। उनकी रोशनी आसमान तक जा रही थी। उस रात पूरा जंगल हंसी से गूंज उठा। अगली सुबह कुछ फूल फिर से मुरझा रहे थे। पोबी ने कहा, कल तो सब हंस रहे थे। रिको बोला, कभी कभी हंसी सिर्फ बाहर होती है, असली हंसी तो दिल से आती है। तोकी बोला, सच्ची हंसी तब होती है जब कोई उदास दोस्त भी मुस्कुराए।
तीनों ने नया मिशन बनाया। मिशन 2, अंदर की मुस्कान लौटाओ। उन्हें एक छोटी लोमड़ी मिली, फीफी, जो अकेली बैठी रो रही थी। पोबी ने पूछा, क्या हुआ? फीफी बोली, मेरे दोस्त मुझे छोटा कहकर चिढ़ाते हैं, मुझे मजाकिया नहीं लगता। रिको बोला, हम तुझे हीरो बना देंगे। उन्होंने एक फॉक्स जंप कॉन्टेस्ट रखा। रिको ने बांस से एक रिंग बनाई। कूदो सुपर फॉक्स। फीफी ने कोशिश की और रिंग में फंस गई। सब हंस पड़े, पर फीफी भी हंस पड़ी। मैं सच में फनी हो गई। पोबी का बगीचा फिर से चमक उठा। अचानक एक दिन तेज आंधी, बिजली और बारिश आई। पोबी अपने बगीचे की तरफ दौड़ा। झरने के पीछे से धड़ाम की आवाज आई। बगीचे का एक हिस्सा टूट गया था। फूल बह रहे थे। पोबी रो पड़ा, मैं अपने बगीचे को नहीं बचा पाया। रिको और तोकी ने उसे गले लगाया। रिको बोला, हमारे पास हंसी है, हम नया बगीचा बना लेंगे। तोकी ने कहा, जड़ें अब भी जिंदा है, हंसी उन्हें फिर से जगा देगी। अगली सुबह पोबी ने पूरे जंगल को बुलाया। चलो सब मिलकर एक गीत गाए, हंसी के लिए। बंदरों ने ढोल बजाए, तोते गाने लगे, तोकी ने खर्राटों की ताल दी और रिको नाचने लगा। पोबी ने हाथ उठाकर कहा, ये फूल हमारी मुस्कुराहट से जिंदा है। जब तक हम हंसते रहेंगे, कोई तूफान इन्हें मिटा नहीं सकता। पूरा जंगल गाने लगा। झरने के पीछे से एक इंद्रधनुष निकला। फूल फिर से खिले और एक नया सुनहरा गुलाबी फूल उगा। हवा में दादी पांडा की आवाज गूंजी, पोबी, तुमने हंसी का असली मतलब समझा। इसे बांटो और ये बढ़ेगी। कुछ महीने बाद बांस के जंगल में हर सुबह हंसी की गूंज होती थी। फॉक्स, कछुआ, बंदर, सबने हंसना सीख लिया था। और जब भी कोई उदास होता, पोबी उसे अपना बगीचा दिखाता। देखो, ये तुम्हारी हंसी का रंग है। रिको ने कॉमेडी क्लब शुरू किया। तोकी स्लिप होस्ट था, फीफी स्टोरी सुनाती थी और पोबी सबको चाय पिलाता था। एक दिन रिको ने पूछा, पोबी, क्या ये बगीचा कभी मुरझाएगा? पोबी मुस्कुराकर बोला, नहीं, जब तक हम दोस्त हैं, हंसी जिंदा रहेगी। हवा में नन्ही नन्ही रोशनियां चमकने लगी। हर हंसी के साथ एक नया फूल खिलने लगा। कहानी, खुशी तब बढ़ती है जब हम उसे बांटते हैं। हंसी वो रोशनी है जो हर अंधेरे को मिटा देती है। अगर तुम किसी को मुस्कुराना सिखा दो, तो तुमने दुनिया में एक नया फूल खिला दिया।